ओके जी साड़ी मल्च आ गई है एंड हुण बस सॉयल आ रही है तो इस वीकेंड का प्रोजेक्ट है मल्चिंग करनी एंड सॉयल वगैरह पानी इत्थे सारे एरिया दे विच वैल इधर दे सारे जिन्ने भी एरियाज ने अराउंड द हाउस सारी जगह ते हाँ सारी जगह ते फ्रंट ते बैक ते जी साड़ा सॉयल वाला ट्रक भी आ गया है एंड कवनवीर इज़ वेरी एक्साइटेड कवनवीर दस रहा पापा के नाल नाल कि कित्थे सुट्टनी है मिट्टी YouTube video downstairs. कवनवीर इज़ सो एक्साइटेड कवनवीर का जी क्लीनिंग टाइम कवनवीर सारिया सफाइयाँ करता है वैक्यूम वगैरह मारता पाया एंड एकदम ही पोछा लगा रहा है कवनवीर मेरी हेल्प कर रहा पिज़्ज़ा बनाने विच ते कवनवीर ने म्यूजिक लाता केड़ा कवनवीर calm down music I actually don't know the name. अच्छा I just learned this good music. I just some musics I just put them randomly. I like musics, but at some of them I don't know the names. I like it. Oh. Wait, what are these? Oh, this is not good. Okay, I like so many English songs. अच्छा I like two Punjabi songs. Like केड़े तू पंजाबी सॉन्ग केड़े तेन पसंद ने I forgot the names, अच्छा but I like them. हाँ No, no, no. नमक शमक मैं दस रहा एक लेकर आया था Best day ever. हाँ Best day ever. Today's your best day ever पहला तू फ्लैट पिज़्ज़ा खा के आया हुण तू इधर आ गया मॉल ते साहिबा नाल पिंदू भूई नाल कितना how is it? It's good. Bye bye Sahiba. Bye. तू वापस चलना और पेंसिल्वेनिया